आज इस वीडियो में हम टचलेस डोरबेल प्रोजेक्ट के डेमोन्स्ट्रेशन को देखेंगे। इस प्रोजेक्ट को एक IC LM358 डुअल कंपैरेटर, IR ट्रांसमीटर रिसीवर, वेरिएबल रेजिस्टेंस, LED और कुछ रेजिस्टेंस की मदद से बनाया गया है। इसमें इंडिकेटर के जैसे बजर को यूज़ किया गया है। चलिए देखते हैं ये काम कैसे करती है। सबसे पहले हम 9 वोल्ट की बैटरी से इसको कनेक्ट कर लेंगे तो एक रेड कलर की LED इसमें ग्लो करने लगेगी। इसका मतलब होता है कि हमारे सर्किट में पावर ऑन हो चुकी है। उसके बाद हम इस प्रोजेक्ट में के थोड़ी सी ऊपर से इस पर इस तरीके से हाथ लगाते हैं, जिससे क्या होता है कि IR ट्रांसमीटर से कंटिन्यू आने वाला सिग्नल हमारे हाथ से रिफ्लेक्ट होकर IR रिसीवर तक जाता है। IR रिसीवर तक जाने पर ये सर्किट एक्टिव हो जाता है। इस तरह हम बिना सर्किट को या बिना किसी इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट को टच किए डोरबेल बजा सकते हैं। आप इस सर्किट की सेंसिटिविटी इस प्रीसेट नाम का जो कंपोनेंट लगा हुआ है, जिसको वेरिएबल रेजिस्टेंस भी कहते हैं, इसको रोटेट करके कंट्रोल भी कर सकते हैं, सेट भी कर सकते हैं। जैसे यदि आप इस प्रीसेट को थोड़ा सा डायरेक्शन में रोटेट कर दे तो ये डायरेक्टली ऑन हो जाएगा, और अगर आप रिवर्स डायरेक्शन में इसको रोटेट करेंगे तो इसकी रेंज कम हो जाएगी। इसकी रेंज और बढ़ाने के लिए हम इसको रोटेट कर देते हैं तो ये और ऊपर से काम करने लगता है। इस प्रोजेक्ट का कंप्लीट सर्किट डायग्राम एवं कंपोनेंट डिस्क्रिप्शन को आप हमारी वेबसाइट प्रोजेक्ट हब भारत से डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्रोजेक्ट को आप घर पर बैठ के बना सकते हैं, जिसकी DIY किट हमारी वेबसाइट पर और अमेजॉन के स्टोर फ्रंट पर उपलब्ध है। मैं डिस्क्रिप्शन में इन दोनों की लिंक आपको दे दूंगा। आप इसको रेडीमेड भी खरीद सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।